हो। जी। एक हमारा हाई प्रोटीन मंचूरियन बॉल्स रेसिपी है। बाहर के तो आपने मंचूरियन खाए हैं, फ्राइड होते हैं, मैदा होता है उसमें। तो मैं कैसे अपने क्लाइंट्स को देती हूँ, आप जो उसका बेस मैदे के बजाय आप लीजिए मूंग दाल। मूंग दाल का बिल्कुल बैटर बना के उसमें खूब सारी वेजीज डाल के उसको जो आप रोस्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास अप्पे स्टैंड है या आपके पास कुछ लाइट से ऑयल में आप उसको बॉल्स बना के कर सकें, और उसकी ग्रेवी बना के आप उसको नॉर्मल बॉइल्ड राइस के साथ एंजॉय कर सकते हैं। जी जी।